बुद्धा पार्क वाले लूट रहे हैं। जैसे हमने बनारस में रहते थे, अब गए हुए थे ना बनारस में। ऐसे लोगों को बादल आदल हो है उतर भी है। वो देखो वो देखो नमस्ते मेरे जंगल के दोस्तों, मैं पेड़ बाबा आपका स्वागत करता हूँ जनेश्वर मिश्रा पार्क में, जहाँ जादू और मजा आपका इंतजार कर रहे हैं। आओ चले इस रोमांचक सफर पर, जहाँ हर कोना आपको कुछ नया सिखाएगा और हर पल ना बता रहे तो बना वो ये चलो चलो वीडियो ले रहे हैं ना। कोई है कि नहीं है? भैया रुको। चलो आगे भेगा तो जो ठीक है। बैठ जाते हुआ बाहर आवाज है, बैठ जाता है मैं कहूँ नहीं जाओ। मुझे तब को कहाँ ले जा रही देखा गंदगी नहीं बनाई यार। इधर आए हम अभी इस पे चढ़ के देखे, कहीं दिखे नहीं, जब दिखे नहीं तो निकल गए भैया
तभी भैया कह रहे तो आज बड़ा आवाज दीवार से करो सके पूंछ हिला रहे हैं, गर्दन हिला रहे हैं। कल जो पाए ना तो उसको छोटा कर लिया था, इसको भी छोटा कर पाए।